पाकिस्तान सुपर लीग पीएसएल 2025 में अजीबो-गरीब पुरस्कारों ने टूर्नामेंट को मजाक बना दिया है। कराची किंग्स के तेज गेंदबाज हसन अली को लाहौर कलंदर्स के खिलाफ शानदार प्रदर्शन के लिए ट्रिमर गिफ्ट किया गया, भले ही उनकी टीम 65 रन से हार गई। अली के 4 ओवर में 28 रन के आंकड़ों ने उन्हें यह अनोखा पुरस्कार दिलाया, जिसे ड्रेसिंग रूम में पेश किया गया, जैसा कि फ्रेंचाइजी द्वारा साझा किए गए वायरल वीडियो में दिखा। इससे पहले उनके साथी जेम्स विंस को मुल्तान सुल्तान्स के खिलाफ मैच जिताऊ शतक के लिए हेयर ड्रायर मिला।